कितनी देर तक लॉस एंजल्स तक पहुंच सकती है, इस बारे में आपको तफसील से बताते हैं। लॉस एंजलिस से कुछ फासले पर मौजूद वेंचुरा काउंटी में झाड़ियों में लगी आग तेजी से फैल रही है। आग से चंद घंटों में 5 एकड़ का रकबा जल गया। पिछहत्तर फायर फाइटर्स आग पर काबू पाने की कोशिशों में मसरूफ हैं, जिन्हें हेलीकॉप्टर की मदद भी हासिल है। काउंटी हुकाम के मुताबिक तेज हवा के बायस आग तेज रफ्तारी से फैल रही है। वेंचुरा काउंटी लॉस एंजलिस से 109 किलोमीटर दूर है। उधर लॉस एंजलिस में 7 जनवरी को भड़कने वाली आग पर काबू नहीं पाया जा सका। 3 मुकामात पर अब भी शोले भड़क रहे हैं और 40,000 एकड़ से ज्यादा रकबा जलकर खाकस्तर हो गया। 12,000 से ज्यादा इमारतें मुकम्मल तौर पर राख में